एक ऑरेंज, अगर आपके बच्चे का गला बहुत ख़राब है, सीना बहुत जकड़ा हुआ है और छोटा बच्चे आप दवा नहीं दे सकते, तो हर ये ऑरेंज एक ऐसी चीज़ है के अंदर विटामिन सी है सबसे बढ़कर, लेकिन आपने इसको इस तरह नहीं दे देना। इसको आपने चिमटे से पकड़ के चूल्हे पे पकाना है, आपने पूरा इसको गर्म करना है, बीच से काट लीजिएगा, इसको गर्म करके उसके बाद इसको थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसका रस निकाल, क्योंकि बच्चों को पिलाना चटनी भी जरूर मिलाना है ताकि बच्चों को एकदम से खट्टा ना लगे। हनी भी बहुत अच्छी चीज़ है।